हेलो फ्रेंड्स, आज मेरे पास एक कस्टमर का ओडीसी का डेस्कटॉप यूपीएस सर्विस के लिए आया है। कस्टमर इस यूपीएस को 2-3 साल से बंद रखा है। ये ऑन नहीं हो रहा है। इसमें क्या दिक्कत है आज हम देखेंगे। Welcome to Sri Raghavendra Services, your ultimate guide for computer services, top-notch peripherals. Let's get your tech sorted. ये यूपीएस ऑन नहीं हो रहा है। थोड़े लोग ये ऑन नहीं हुआ तो ये डेड हुआ करके समझ जाते हैं। ऐसा नहीं समझना है। एक बार हमको इसका बैटरी रिप्लेस करके भी चेक करना पड़ेगा। बैटरी रिप्लेस करने से ये शायद ठीक हो जाता है। अभी हम इस वीडियो में देखेंगे क्या ये ठीक हो जाता है या नहीं। अब इस यूपीएस को बैटरी हम बाहर निकाल लेंगे। इस यूपीएस बैटरी को बाहर निकालने के लिए जो इधर 4 होल दिख रहे हैं, इन चारों होलों में स्क्रूज रहते हैं, उनको हम बाहर निकालेंगे। स्क्रूज बाहर निकालने के बाद इसको हम हल्का सा ऊपर उठाएंगे। ऊपर उठाने से ये इसका ऊपर का टॉप ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद जो इधर बैटरी दिख रहा है, इस बैटरी को हमको रिप्लेस करके एक बार चेक करना पड़ेगा। मैं एक बार आपको ऑन करके भी दिखा देता हूँ। आप इधर देख सकते हो, मैं भी ऑन कर रहा हूँ। कुछ लाइट का इंडिकेशन नहीं है। अभी मैं इस यूपीएस का बैटरी अभी मैं इस यूपीएस का बैटरी बाहर निकाल लेता हूँ। निकालने के लिए हमको जो इधर 2 कनेक्शंस बैटरी को कनेक्शंस हुआ है, उनको निकाल लेंगे। आप इधर देख सकते हो, ये 12 वोल्ट 7.6 एच का बैटरी है। सेम बैटरी को अब हम इसमें लगा के चेक करेंगे। मेरे पास एक लैपकर का 12 वोल्ट 7.2 एच बैटरी पड़ा हुआ है। मैं भी इसको इस यूपीएस में इंस्टॉल करके ऑन करके चेक करेंगे। आप इधर 2 केबल देख सकते हो, एक रेड और एक ब्लैक। अब इधर बैटरी का टर्मिनल पर भी देखिए, एक एक रेड है और एक ब्लैक है। रेड का मतलब होता है प्लस, ब्लैक का मतलब होता है माइनस। हम इधर रेड को रेड से कनेक्ट करेंगे, ब्लैक को ब्लैक से कनेक्शन करेंगे। करने के बाद एक बार मैं इस बटन को ऑन करके दिखा देता हूँ। आप इधर देख सकते हो, बैटरी चेंज करने के बाद ये यूपीएस ऑन हो गया। अभी हम इसको पैक करके चार्जिंग पर भी लगा के चेक करेंगे। अभी मैं इस यूपीएस को कनेक्शन दिया हूँ, एसी सप्लाई दिया हूँ। अभी इधर मैं ऑन करता। ऑन करने के बाद आप इधर देख सकते हो, ये चार्जिंग लिया है। एक बार इस पावर बटन को भी हम प्रेस करके चेक कर लेंगे। आप देख सकते हो, पावर बटन प्रेस करने के बाद भी यूपीएस वर्किंग में आ गया है। मैं इधर एक बार ऑफ भी करके दिखा देता हूँ। ऑफ करने के बाद भी यूपीएस का ऊपर ऑन हो रहा है। Thanks for watching. We hope this guide was helpful. Check out our other videos right here. Don't forget to subscribe.